हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP क्लिनिक एंड न्यूज़ चैनल के अंतर्गत। आज के खास वीडियो में फीवर बुखार 2021 में शायद ही कोई होगा जिसके घर इससे प्रभावित न हुआ होगा। जब आपको बुखार होता है तो सबसे पहले पैरासीटामोल आप लेते हैं। पैरासीटामोल आपको दिन में 3 बार, 2 बार, 1 बार डॉक्टर आपको लेने के लिए सलाह देते हैं। इसके साथ ही आपको कई तरह का इंजेक्शन और सिरप टेबलेट हर कोशिश किया जाता है कि आपका बुखार जल्द से जल्द ठीक हो जाए, लेकिन आपको हर बार ऐसा नहीं होता है। तमाम तरह का इंजेक्शन दवा लेने के बाद में यदि आपको बुखार नहीं ठीक होता है तो आपकी चिंता बढ़ जाती है और बड़े शहरों के डॉक्टर की तरफ आपका दिमाग जाता है। उसके बाद आपको रहता है कि डॉक्टर से कम मिले, कैसे मिले, जाने पर बहुत पैसा लगता है आपको, यानी कि हेडेक हो जाता है। और 2021 का बुखार तो बहुत ही खतरनाक है। इसमें कई बड़े बड़े हस्तियों का हस्ती मिटा दिया है इस बुखार ने, और कई परिवारों को तोड़ के रख दिया है, कई परिवारों को रुला दिया है। आज के बुखार से पूरा देश दुनिया रो रहा है और संक्रमण से बचने के लिए तरह तरह के उपाय किए जा रहे हैं, फिर भी बुखार कम होने का नाम नहीं लेता है और जान लेने पर उतारू है। होम्योपैथिक में लक्षण अनुसार आपका ट्रीटमेंट किया जाएगा तो निश्चित रूप से ये बुखार ख़त्म हो जाएगा। लक्षण में आपको सबसे पहले चीज़, मरीज को दिक्कत क्या है। बुखार तो दूसरे बीमारी का कारण रहता है शरीर में, बुखार केवल उतार देने से बीमारी नहीं जाता है। एंटीबायोटिक लगाने के बाद भी आपका बुखार ठीक नहीं होता है। इसमें आपको पहचान पाना बड़ी मुश्किल होता है कि कौन सा वायरस, कौन सा संक्रमण हुआ है, लेकिन यदि सिम्टम के अनुसार, लक्षण के अनुसार यदि आप कोशिश करेंगे तो ज़रूर आपका बुखार बीमारी ठीक हो जाएगा। होम्योपैथ में एक्यूनाइट बहुत ही प्रसिद्ध दवा है और इसके साथ में लक्षण अनुसार कई आपको दवा दिया जा सकता है। ओसिमम भी बहुत लोग, तुलसी भी खिलाते हैं। आजकल तो तुलसी भी नहीं मिल पा रहा है, सभी लोग काढ़ा बनाकर पी गए हैं। कोई अर्जेटिका इंडिका आपका दवा का प्रयोग करते हैं। वेरेट्रम एल्बम 30, ये भी आपको उल्टी दस्त की शिकायत हो, पेट में दर्द हो, इसके साथ बुखार आता है तो 2 से 4 बूंद की मात्रा में ये आप ले सकते हैं, जब तक कि आपको थोड़ा फ़ायदा ना हो जाए 2-3 बार। और होम्योपैथिक में आपको कई तरह के पेटेंट का भी इस्तेमाल किया जाने लगा है, जिसमें आपको एकोनाइट, ब्रेवनिया, बैप्टिसिया, जेल्सिमियम, बेलाडोना, रस्टक्स, कई आपको कंपोजिशन वाला पेटेंट दवा आपको मार्केट में मिल जाएगा। लेकिन उसके बाद भी आपको हमेशा ये सिर में दर्द, तरह तरह के प्रॉब्लम करते रहता है। हम कुछ आपको ऐसे दवा के बारे में हम बताने की कोशिश कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। इसमें हम रोगी से लिखित रूप में लिए हैं, मोबाइल नंबर के साथ में हमने लिखित रूप में अपने मरीज़ से कहा कि आप लिख कर दीजिए कि आपको प्रॉब्लम क्या क्या था और इनका बुखार होम्योपैथिक दवा से कैसे ख़त्म हो गया। अब देखिए इसमें सिम्टम क्या था। अमित राय, ग्राम नेरुआ, मुझे रात में रोज़ बुखार आता था और सर भारी भारी रहता था। ये दवा लेने के बाद पूरी तरह से ठीक हो गया।
मुझे बुखार लगभग 15 दिन से था और इसमें मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराया गया है। कहने का मतलब है कि आपको बुखार का कोई ज़रूरी नहीं है कि जिस मरीज पर ये ठीक जो दवा सटीक काम किया दूसरे मरीज पर ही सटीक बैठे, लेकिन आपको तरह तरह के सिम्टम के अनुसार जानना ही बेस्ट रहेगा। आप सैकड़ों दवा के बारे में जानेंगे तभी बुखार आपका ठीक हो पाएगा। तो बुखार का यानी बीमारी का इलाज न करें, रोग का इलाज न करें, बल्कि संपूर्ण रोगी का आप उपचार करें। दिक्कत क्या है, दिक्कत के अनुसार आप दवा लीजिएगा तो निश्चित रूप से आपका ये पूरा शरीर ही ठीक हो जाएगा। मान लीजिए कि बुखार के साथ किसी को उल्टी रहता है, किसी को दस्त रहता है, केवल किसी को बुखार रहता है, बुखार के साथ खांसी रहता है। विभिन्न तरह का आपको इसमें उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। आपको यदि कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप वेरेट्रम एल्बम आप ले सकते हैं 30, 2 से 4 बूंद दिन में 2-3 बार एक ही दवा कोई ले। एकोनाइट भी बहुत सारा मरीज 1 ml ले सकते हैं, इपोटोरियम पर्फ भी ले सकते हैं। होम्योपैथ तो यही बात है कि आप एक दवा नहीं बता सकते हैं मरीज को यही दवा खाना है, लेकिन ये आपको हम विश्वास दिलाते हैं कि पुराना से पुराना बुखार है और नया से नया बुखार है। लक्षण के अनुसार यदि ट्रीटमेंट किया जाए तो निश्चित रूप से बीमारी ठीक होता है और किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचता है। 2021 का बुखार एक डॉक्टर के लिए चैलेंज बन गया है। कई डॉक्टर तो डेथ कर चुके हैं इस बीमारी से। डॉक्टर का मरने के कारण उनको खुद देखने वाला कोई नहीं था। सारे लोग संक्रमण के डर से भागे भागे रहते हैं। तो होम्योपैथिक दवा के माध्यम से ये जो बुखार इस समय 2021 का चल रहा है, कोई टाइफाइड कर रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है, हमें उससे मतलब नहीं। बुखार कोई भी हो, लक्षण मिलेगा, लक्षण का मिलान किया जाएगा, थोड़ा समय लगेगा। अनुभवी डॉक्टर हो तो आपको निश्चित रूप से ठीक कर देंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। मैं आशा करता हूँ मेरे वीडियो से आपको बीमारी के बारे में जानकारी मिली हो या न मिली हो, लेकिन इतना आपको अवश्य विश्वास हो जानी चाहिए कि होम्योपैथ में बुखार के लिए और कितना भी खतरनाक क्यों न हो उसकी दवा है। हल्की फुल्के दिमाग लगाने से ये बुखार कभी नहीं जाएगा, बल्कि आपका संपूर्ण रोगी का चिकित्सा करने सावधानी के साथ एक एक लक्षण मिलान करने के अनुसार यदि दवा दिया जाएगा तो रोगी को ठीक होने से कोई नहीं रोक सकता है, निश्चित रूप से ठीक होगा। यदि आपको बुखार है, यदि अच्छे आपके पास होम्योपैथिक चिकित्सक हैं तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से आपका उसी दवा से आपको अलग अलग बीमारी का आपको इलाज नहीं कराना है। एक ही दवा 2 दवा से आपका बुखार भी ठीक होगा, खांसी भी ठीक होगा, पेट में दर्द, उल्टी, दस्त, जो भी दिक्कत होगा, मुंह का स्वाद तीता तीता हो गया वो भी ठीक हो जाएगा। तो आप बिल्कुल डरे नहीं। और टाइफाइड में या कोई भी संक्रमण है तो आपको नस में सुई लेने की ज़रूरत नहीं है, इंजेक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है नस में। आप इमरजेंसी के हालात होम्योपैथिक दवा काम नहीं करे उस कंडीशन में तो लेना अनिवार्य होता है। तो इसलिए ये होम्योपैथ दवा यदि उपलब्ध है, अच्छे डॉक्टर मिलते हैं तो ये आसानी से ठीक हो जाएगा और पूरे परिवार का ट्रीटमेंट कर सकता है। पूरे परिवार के लिए दवा सटीक है, सब लोग रोग मुक्त हो जाएंगे। हमने इसीलिए इसमें हमने आपको इसमें दिखाया है, लिखित रूप में लिया है। 15 दिन से जिनका बुखार था, नहीं टूट रहा था, होम्योपैथिक दवा के लक्षणानुसार ट्रीटमेंट करने से ठीक हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगेगा और आपकी हिम्मत को बढ़ाएगा। इस महामारी में किसी भी तरह का बुखार क्यों न हो, आप डरे नहीं। जो डर गया सो मर गया। आप डर जाएंगे और जल्दी आपका संक्रमण फैलेगा। नहीं संक्रमण होने के बाद भी आपका बॉडी में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। यदि आपको संक्रमण नहीं भी हुआ है तो संक्रमण का खतरा बढ़ जाने की वजह से आपको बीमारी लग सकता है। इसीलिए ज़्यादा डरे नहीं, बीमारी का सामना करें,
साफ सुथरा रहें, अच्छे डॉक्टर के संपर्क में रहें, जिद्दी ना बने, ज़्यादा समय बर्बाद न करें, तुरंत एक्शन होनी चाहिए। हबराई में कोई एंटीबायोटिक जल्दी ना ले लें ताकि मरीज को फायदे की जगह पर हानि हो जाए। आप डरे नहीं, धैर्य से आप ट्रीटमेंट कराएंगे, निश्चित रूप से 2021 का बुखार भी खत्म हो जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा? आप यदि अच्छा लगा तो लाइक करें या डिसलाइक करें। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।